सो हेलो फ्रेंड्स, वंस अगेन वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो गाइस, आज हम बात करेंगे ओप्पो A74 5G डिवाइस के बारे में। सो गाइस, आज का हमारा टॉपिक है साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग से रिलेटेड। सो गाइस, ये कि आपको किस प्रकार से साउंड एंड वाइब्रेशन में हिडन फीचर्स को यूज़ करना है एंड जो भी प्रॉब्लम्स वगैरह आ रही है गाइस, आपको किस प्रकार से प्रॉब्लम को सॉल्व करना है एंड फिक्स करना है। सो गाइस, इस वीडियो में मैं बताऊँगा। इनकेस उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे पहली बार आते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को भी ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा, ताकि इसी प्रकार के हेल्पफुल एंड रिलेटेड कंटेंट आपको मिलते रहे। सो गाइस, यहाँ पर आपको अपनी डिवाइस की सेटिंग्स ओपन कर लेना है। इनके सेटिंग्स ओपन करने के बाद गाइस, यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए एक ऑप्शन शो करेगा साउंड वाइब्रेशन वाला, आपको इस ऑप्शन पे चले जाना है। सो गाइस, जैसे इस ऑप्शन पे जाते हैं गाइस, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन शो करता है फर्स्ट नंबर पे वाइब्रेट ऑन रिंग वाला। गाइस, इसे ऑन कर लीजिएगा। अगर आपके डिवाइस में कॉल्स वगैरह आते हैं ऐसा गाइस, इसे ऑन करेंगे तो गाइस आपकी डिवाइस वाइब्रेट होगी जब भी कोई कॉल्स वगैरह बजेगा तो। अब गाइस, बात करें साउंड मोड में, आपको रिंगिंग कर लेना है। इनकेस यहाँ पर आपको एक ऑप्शन शो करेगा वॉल्यूम में, अगर आपके डिवाइस में कोई भी प्रॉब्लम्स वगैरह आ रही है तो गाइस यहाँ पर आपको वॉल्यूम में मीडिया की वॉल्यूम अगर साइड वाली बटन से डिक्रीज या इंक्रीज नहीं हो रही तो गाइस यहाँ से आप कर लीजिएगा। रिंगटोन में भी आप उसी प्रकार सेट कर सकते हैं, नोटिफिकेशन, अलार्म, इन चारों चीज़ में कर सकते हैं अगर गाइस आपके डिवाइस में प्रॉब्लम्स वगैरह आ रही तो। अब गाइस, बात करें यहाँ से आप अपने डिवाइस में डू नॉट डिस्टर्ब को भी यूज़ कर सकते हैं। वॉल्यूम मीडिया बटन फंक्शन को भी अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। रिंगटोन अप्लाई कर सकते हैं। नोटिफिकेशन साउंड आपको जो भी चेंज करना है गाइस अपने डिवाइस में, अगर आपके डिवाइस में नोटिफिकेशन आते हैं गाइस कोई भी ऐप के, यहाँ से आप नोटिफिकेशन चेंज कर सकते हैं। साउंड एंड गाइस वॉल्यूम एंड गाइस, अब बात करें मोर साउंड एंड हैप्टिक्स की, गाइस आपको यहाँ पर सिंपली इस ऑप्शन पर चले जाना है। यानी कि यहाँ पर आपको फर्स्ट नंबर पे एक ऑप्शन शो करेगा डायल पैड टोन। गाइस, इसे अप्लाई करेंगे तो गाइस आपके डिवाइस में जब भी कोई आप किसी को कॉल लगाने के लिए कोई भी टोन्स अप्लाई करेंगे गाइस, कोई भी नंबर आप अप्लाई करेंगे तो गाइस उसकी आपको टोन सुनाई देगी। अब गाइस, बात करें लॉक स्क्रीनशॉट की, गाइस इसे ऑन कर लीजिएगा। आप अपनी इसको लॉक करेंगे तो गाइस उसका साउंड आपको सुनाई देगा। स्क्रीनशॉट साउंड, गाइस जब स्क्रीनशॉट साउंड लेंगे, स्क्रीनशॉट अप्लाई करेंगे तो गाइस उसका साउंड सुनाई देगा। डिलीट करेंगे कोई गाइस तो गाइस उसका आपको साउंड सुनाई देगा डिलीट करेंगे तो। रिलेशन साउंड, फिंगरप्रिंट एनिमेशन साउंड, गाइस जब आप फिंगरप्रिंट अप्लाई करेंगे आपकी डिवाइस को ओपन करने के लिए, आपको उसका साउंड सुनाई देगा। टच साउंड, गाइस आप जहाँ भी टच करेंगे आपको उसका साउंड सुनाई देगा। गाइस, अब बात करें यहाँ पर वाइब्रेट ऑन टच की, तो गाइस आप जहाँ भी टच करेंगे इसे ऑन करने पर गाइस आपकी डिवाइस में आपको वाइब्रेट फील करेंगे। सो गाइस, इस प्रकार से आप अपनी डिवाइस में साउंड वाइब्रेशन में हिडन फीचर्स को यूज़ कर पाते हैं, इनके प्रॉब्लम को फिक्स कर पाते हैं। सो गाइस, ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय माता दी।